नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम विकास है। आप देख रहे हैं हिंदी टेक्स्ट। तो इस वीडियो में आपको बताने वाला ऐसा ज़बरदस्ती एप्लीकेशन के बारे में जो कि आपको जो मोबाइल का जो भी फ़ोन का आपको रिंगटोन चाहिए। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे आपको 100 रिंगटोन मिलेगा। 100, जी हाँ दोस्तों, टॉप 5 के, वो भी टॉप 100 रिंगटोन मिलेगा, जो कि काफ़ी ज़बरदस्त एप्लीकेशन है। ठीक है, तो ये वाला एप्लीकेशन देखिए आप गूगल प्ले स्टोर पर मिल जाएगा। यहाँ पर जैसे आप सर्च करोगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये वाला एप्लीकेशन म्यूज़िक रिंगटोन ऐप्स। ठीक है, मोबाइल फ़ोन रिंगटोन ऐप्स। ठीक है, तो यहाँ पे मैं सर्च किया, ये वाला एप्लीकेशन आपको मिलेगा। ठीक है, जो कि काफ़ी बढ़िया एप्लीकेशन है। तो यहाँ पे देख सकते हो आप। ठीक है, तो मैंने इसको पहले से डाउनलोड कर रखा है, तो इसको ओपन करके दिखा देता हूँ मैं आपको। बहुत ही ज़बरदस्त एप्लीकेशन है। यहाँ पे देख सकते हो आप। क्लिक करना है आपको और यहाँ पे कुछ इस तरह से आएगा। फ़ोन का रिंगटोन सही है या फिर आपको डाउनलोड सेव करना है, मैसेज वाला हर चीज़ मिलेगा इसमें। ठीक है, तो मैं अभी दिखा देता हूँ। ये वाला रिंगटोन का ऐप्स आ गया है। ठीक है, क्लिक करना है आपको और यहाँ से अपना जो भी रिंगटोन है सुन सकते। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे देख सकते हो। तो दोस्तों आप देख सकते हो, आपने सुन लिया होगा। तो मैंने जो माइक है उसको हटा दिया था, अब माइक लगा दिया हूँ, इसलिए जो है आपको सुनाई नहीं देगा। जैसे कि मैंने क्लिक किया तो यहाँ पे बहुत सारे रिंगटोन है, 100 रिंगटोन है। ठीक है दोस्तों, तो आपको एक बार ज़रूर से एप्लीकेशन को ज़रूर से ट्राई करना चाहिए। जैसे कि मान के चले आपको अगर कोई मोबाइल नंबर में ये वाला जैसे कि रिंगटोन आपको सेव करना है। ठीक है, तो यहाँ पर हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो कॉल में यहाँ पर जैसे क्लिक करोगे तो सेव हो जाएगा ये। ठीक है, यहाँ पर ये देख सकते हो आप। कॉन्टैक्ट में हो गया। यहाँ पे अपना कॉन्टैक्ट नंबर को भी जो है सिलेक्ट कर सकते हो, जो भी आपका नंबर में लगाना है, जो भी रिंगटोन। ठीक है, इस तरह से। ठीक है, या फिर आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो सारे कॉल में जो है घंटी बजना शुरू हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये काफ़ी बढ़िया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, इसको बैक कर देंगे। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हम सेव कर देंगे तो ये जो है जब भी फ़ोन आएगा तो आपका जो है अलाउ मांगेगा, तो आप ज़रूर से अलाउ कर दीजिएगा। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे आप देख सकते हो और यहाँ पे अपना जो है डाउनलोड भी इसको कर सकते हो यहाँ से। ठीक है दोस्तों, और यहाँ पे अलार्म में भी लगा सकते हो। ठीक है, तो आपके फ़ोन में अलाउ मांगेगा तो अलाउ पे ज़रूर से क्लिक कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।